सो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले A10 ब्लूटूथ स्पीकर की। ये एक वायरलेस ब्लूटूथ स्पीकर है जो आपको अमेज़ॉन पर सिर्फ 350 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा और बहुत ही बेस्ट बजट स्पीकर है। और अगर आपका बजट लो है और आप स्पीकर देखना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। तो चलिए इसको देखते हैं, इसके बॉक्स कंटेंट्स, फिर मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखा दूँगा। आगे की तरफ देखेंगे, यहाँ पर आपको म्यूज़िक और मिनी स्पीकर लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। पीछे आपको इसकी कुछ डिटेल्स जैसे इसकी वर्किंग रेंज और वर्किंग टाइम, यानी इसमें आपको 3 घंटे का वर्किंग टाइम देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और बैटरी देखेंगे तो यहाँ पर 600 mAh की बैटरी है, तो अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। और सिग्नल टू नॉइस 95 डेसिबल्स का देखने को मिल जाता है और आउटपुट इसका 3 वाट का देखने को मिल जाता है, तो बहुत ही बढ़िया बात है। और इसका वेट है सिर्फ 143 ग्राम्स, तो काफ़ी आपको लाइट वेट देखने को मिलेगा। और इसकी चार्जिंग आपको 2 घंटे में पूरी फुल देखने को मिल जाएगी। और नीचे देखेंगे तो इसमें चार्जिंग वोल्टेज आपको 5 वाट का देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब इसको ओपन करते हैं। उससे पहले ऊपर कुछ तो नहीं है, यहाँ पर आपको ये स्पीकर ड्रॉ किया हुआ देखने को मिल जाता है और ऊपर म्यूज़िक मिनी स्पीकर देखने को मिल जाता है। तो चलिए ओपन करते हैं इसको। दोस्तों बॉक्स ओपन करते ही आपको इसमें ये USB टू माइक्रो USB केबल देखने को मिल जाती है, जिससे आपके ये चार्ज करने में काम आएगा। और इसके बाद आपको अंदर ये स्पीकर देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का ये स्पीकर है। आप देख सकते हैं पूरा मेटालिक फिनिश में बना गया है, ब्लैक कलर में, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है, बहुत ही बढ़िया है। और इसमें आपको 4 मोड्स देखने को मिल जाते हैं: FM मोड, ऑक्सिलरी कनेक्शन, ब्लूटूथ कनेक्शन या फिर SD कार्ड कनेक्शन। तो आप चाहे किसी से भी कनेक्ट कर सकते हैं इसको। और ऊपर की तरफ आपको एक्चुअल स्पीकर देखने को मिल जाता है, ये देख सकते हैं आप। और नीचे की तरफ आपको ये रबड़ की बेंडिंग देखने को मिल जाती है, जिससे कहीं भी आप रखो तो उससे ग्रिप मिल सके, तो काफ़ी बढ़िया बात है। तो अब आते हैं बटन्स पर। तो इसमें आपको 4 बटन्स देखने को मिल जाते हैं। पहला बटन है मोड चेंज करने का, तो इसमें आपको 4 मोड देखने को मिलेंगे: FM रेडियो मोड, ऑक्सिलरी कनेक्शन मोड, फिर ब्लूटूथ मोड जो हम कॉमनली यूज़ करते हैं सब, और चौथा है माइक्रो SD कार्ड मोड। तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं किसी भी मोड में से जो आपको अच्छा लगे। और आगे देखेंगे तो यहाँ पर आपको सॉन्ग्स आगे पीछे और वॉल्यूम अप डाउन करने का बटन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको कॉल रिसीव करने का बटन मिलेगा, जिससे आपको इसमें अंदर इनबिल्ट माइक्रोफोन है, वो आप एक्टिवेट कर कर कॉल्स इससे रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको ऑक्सिलरी कनेक्शन का स्लॉट मिलेगा, जिससे आप फ़ोन से कनेक्ट करके इससे डायरेक्टली वायर से सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर आपको माइक्रो SD कार्ड का स्लॉट मिलेगा, वो जो DSLR कैमरा में लगता है, तो उससे आप यहाँ पर साउंड प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ये ऑन करने का बटन आपको देखने को मिल जाएगा इधर। और यहाँ पर आपको माइक्रो USB पोर्ट चार्जिंग करने का देखने को मिल जाएगा, जिससे आप इसे चार्ज कर सकते हैं। तो अब आपको मैं इसे यहाँ से ऑन करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं अंदर लाइटिंग चालू हो जाती है और यहाँ पर अलग ब्लूटूथ मोड बोलता है ये, और अलग अलग लाइटिंग्स आ जाती है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। तो अब मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाऊंगा। और वैसे तो लुक वाइज काफ़ी प्रीमियम है और आपके हाथ में बहुत अच्छा लगेगा। लाइट बंद करके दिखाऊं तो और भी अच्छा लुक आएगा, मैं दिखा देता हूँ आपको। और दोस्तों मैंने लाइट ऑफ कर दिया और ये मैंने हाथ में पकड़ लिया है, तो आप देख सकते हैं कैसी बढ़िया लाइट आ रही है इसमें से। बहुत ज़बरदस्त लग रहा है अपने हाथ में एकदम, यानी 10 आउट ऑफ 10 देना चाहूँगा इसकी लाइटिंग के हिसाब से तो मैं। और अब लाइट को ऑन कर देता हूँ। और दोस्तों लाइट को मैंने ऑन कर दिया है और इसकी ये जो बिल्ड क्वालिटी है इसको तो मैं 10 आउट ऑफ 10 देना चाहूँगा, क्योंकि काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और अब मैंने ब्लूटूथ मोड पर इसके एक्टिवेट कर दिया है, तो चलिए इससे अभी हम सॉन्ग प्ले करते हैं। सो गाइस मैंने इसको अपने ये नमो ई टैब से पेयर कर लिया है, जो मोदी जी ने मुझे दिया था पढ़ने के लिए। लेकिन अभी तो मैं इससे कुछ और ही कर रहा हूँ, तो मोदी जी भी लाइक अबे साले। तो अब मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है, तो अभी आपको लाइट बंद करके इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाऊंगा। चलिए देखते। सो गाइस अब मैंने प्ले कर दिया, इसका वॉल्यूम मैक्सिमम कर दिया, मैक्सिमम वॉल्यूम आप देख सकते हैं। अब ये प्ले हो रहा है और इसको आगे कर दूँ मैक्सिमम वॉल्यूम, अभी सुन सकते हैं आप।
lights so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. सो गाइस, देखा आपने कि मैंने आपको इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाई, तो काफ़ी बढ़िया और प्रीमियम साउंड है इसकी, क्रिस्प और क्लियर है। और इस बजट में और आप क्या एक्सपेक्ट करोगे, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं मिलेगा। और ये आप इससे बोल सकते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, क्योंकि इसकी वर्किंग जो है बहुत ही बढ़िया है। और इसमें आपको साथ में 1 साल की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। तो ये तो सोने पे सुहागा हो गया, मतलब इतनी सस्ते प्रोडक्ट में 1 साल की वारंटी। तो इसके आवाज़ के हिसाब से तो मैं इसको 10 आउट ऑफ 10 ही देना चाहूँगा। काफ़ी बढ़िया आवाज़ है इसकी तो। और आपको इसमें माइक्रो यूएसबी ये जो केबल मिलेगी, इसमें आप कोई भी चार्जर लेके आप यहाँ पे ये निकाल के यहाँ तो उससे ही आप ये डाल के इसको चार्ज कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर डाल के, और इसमें आपको प्लग इन कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा, इसमें आपको डाल देना है अंदर और ये ऑटोमेटिकली चार्ज हो जाएगा। प्लग तो चालू करना पड़ेगा, वो तो मैं नहीं सिखाऊंगा आपको चालू करना। तो ये देख सकते हैं आप, ऐसे डाल देना होगा। तो काफ़ी बढ़िया स्पीकर है। अगर आपको लेना है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप जाके परचेस कर सकते हैं। तो यही था इस वीडियो में। बाकी बहुत ही बढ़िया स्पीकर है, मतलब ऐसा स्पीकर नहीं मिलेगा आपको। फोर्ट्रोन का जो P10 है उससे भी अच्छा लग रहा है मुझे, तो ये प्राइस भी बहुत कम है। तो बस यही था इस वीडियो में। मिलते हैं एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।